पहले आप ये साउंड सुनो। ये साउंड नॉर्थ कोरिया का अलार्म क्लॉक है। इमेजिन करो पूरी जिंदगी आपको ये डराने वाला साउंड हर सुबह सुनने को मिले। ये साउंड नॉर्थ कोरिया में हर सुबह बजाया जाता है ठीक 6 बजे वहाँ के लोगों को जगाने के लिए। हर सिटी के ट्रेन स्टेशन पे बड़े बड़े स्पीकर्स और हर घर के रेडियो पर बजाया जाता है और आप वो रेडियो बंद भी नहीं कर सकते हो। वो रेडियो अपने से ही चालू होती है और खुद से ही बंद होता है। हर सिटी में एक गाड़ी चलती है जिसमें स्पीकर्स लगे होते हैं और ये साउंड सुनाई देता है।